हाँ, सभी लोगों को प्रणाम। आज हम एक आपके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा लेके आया हूँ, जो कि सर्दी, जुखाम, खांसी या कोल्ड वगैरह जो हो जाता है उसके लिए भी, साथ में हल्का फुल्का फीवर स्टार्ट हो रहा है या फीवर हुआ है उसके लिए उसमें फ़ायदा करेगा। साथ में अस्थमा, दमा, उसमें भी फ़ायदा करेगा। और जिसको भूख ना लगने की शिकायत है, जिनको भूख ही नहीं लगती, उनके लिए भी फ़ायदेमंद चीज़ है। तो इसमें मैं लेके आऊँगा। मैं ये एक्चुअली बना चुका हूँ, फिर मुझे ध्यान आया कि आप लोगों को भी बता दूँ। तो किसी ने मंगाया था मुझसे, ये देख सकते हैं मेरे पास बना हुआ है। अब इसका मैं तरीका बता देता हूँ कैसे करना है। हमने सबसे पहले ये 250 ग्राम शहद ले लिया है। ये 250 ग्राम हमने शहद ले रखा है। शहद ले करके जो इसमें हमने डाल दिया, कटोरी या बर्तन में ले लेंगे। इसमें हम इसके बाद सीतोपलादी चूर्ण डालेंगे। ये सीतोपलादी चूर्ण है, 10 ग्राम डालना है। या अब और भी कंपनी का आता है सीतोपलादी चूर्ण, डाबर का भी मेरे पास ही है, तो आप जिसका लेना चाहें ले सकते हैं। 10 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण। इसके बाद इसमें हम डालेंगे तिरकुटी। जो तिरकुटी मैंने आपको पहले भी एक बार बनाना सिखाया था, मेरा अपना घर का बना हुआ है, जिसमें काली मिर्च, पीपली और सौंठ पाउडर रहता है। ये आप देख सकते हैं घर का बना हुआ है। इसमें बड़ी अच्छी खुशबू आती है। तो ये भी 10 ग्राम डालना है। 10 ग्राम मतलब 2 चम्मच। तो यह वजन से आप तौल के भी डाल सकते हैं। तो ये सिर्फ 3 चीज़ों का मिश्रण है। चौथा शहद है, और इसमें खूब अच्छी तरीके से मिला लेना है। गमले जैसा बन जाएगा डाल करके। ये अभी मैंने डाला था, लेकिन उससे मुझे ध्यान नहीं था। अब ऊपर कहाँ कट रहे, तो ये इस तरीके से आपके काम आ जाएगा। तो ये बना सकते हैं आप। इसमें भस्म एक चीज़ और रहेगी, तो इसमें ये भस्म भी है, अदरक भस्म। ये जैसे फेफड़े संबंधित कोई प्रॉब्लम होती है उसमें काम आता है, अस्थमा वगैरह में आता है, एनीमिया में भी काम आता है। तो जिसको खून कमी हो रही है वो भी ले सकता है, क्योंकि शहद तो उसमें ऐसे ही पौष्टिक तो होता है। और ये हमारे पास एक दोबारा बता दे रहा हूँ आपको, एक हो गया तिरकुटी, सीतोपलादी चूर्ण और ये अदरक भस्म। 3 चीज़ें लेनी है, चौथी शहद लेनी है। 4 चीज़ों को लेकर के ये 3 चीज़ें शहद लेना है। शहद इसका बेस हो गया, बाकी 3 चीज़ें इसमें मिला देना है। और उसके बाद ये अवलेप तैयार करना है। अब ये 6 महीने से ऊपर, अगर 2 साल से नीचे बच्चा है तो उसे चटा देना है। और अगर 2 साल से 10 साल के बच्चे हैं तो उन्हें आधा चम्मच, और बड़ों को 1 चम्मच देना है सुबह शाम। और बीमारी की तीव्रता को देखते हुए इसकी मात्रा तो उतनी रखेंगे, लेकिन संख्या बढ़ा देंगे देने की। जैसे किसी को 4 बार दे सकते हैं दिन में, रात में अगर कभी उठ गया तो रात में 10-11 बजे पुनः दे सकते हो। तो इस तरीके से आप इसको अपने बीमारी और बच्चे की उम्र और बीमारी की तीव्रता और उम्र के हिसाब से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। और ये बहुत ही पौष्टिक चीज़ है, इसमें कोई हानिकारक चीज़ नहीं है। तो इसको आप यूज करिएगा, और अपने परिवार में अगर कोई इन चीज़ों से प्रॉब्लम में रहता है तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। और जिसको एलर्जी वगैरह रहती है वो भी ले सकते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है, आप लोग ज़रूर प्रयोग करिएगा। और जिसको भी, बुजुर्ग लोग भी ले सकते हैं। और इसका साइड इफ़ेक्ट भी कोई नहीं है, कि ये फेफड़े से लेकर के सारी प्रॉब्लम तो सॉल्व करता है, मतलब दूर करता है खांसी के साथ ही। और बुखार भी नहीं आने देता है। जैसे बुखार से पहले आदमी का शरीर टूटता है, बदन टूटता है, या खांसी जैसी शुरुआत होती है, या उससे लक्षण लगता है कि बुखार आने वाला है, तो उस समय ले लेता है तो बुखार भी नहीं होगा। यानी हल्के फुल्के बुखार में भी ये काम करता है, और बुखार को आने नहीं देता है। मतलब कहने का मेरा मतलब है कि बुखार आएगा ही नहीं अगर आप ले रहे हो तो। स्टार्टिंग में ही ले लो। और अगर तीव्र ज्वर है तो फिर आप तो गिलोय या ज्वरनाशक क्वाथ वगैरह जो आता है वो ले सकते हो। और इसी के साथ ही आप लोगों ने वीडियो देखा, आप लोगों का धन्यवाद। इसे लाइक भी करिएगा और शेयर भी करते रहिएगा। और बाकी जो भी आपको कमेंट के माध्यम से अच्छा बुरा लगता है वो फीडबैक दे सकते हैं। इसी के साथ ही आप लोगों का धन्यवाद। नमस्कार।